नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक ये रहेगा कि कोई सी भी मशीन दोस्तों आवाज़ बढ़ाने पे खरखर करती है, उसका आवाज़ खरखराता है। जैसे ही हम ये दोस्तों आवाज़ बढ़ाते हैं खरखर करता है दोस्तों। और कोई सी भी मशीन हो दोस्तों, 250 वाट की ऊर्जा ले लो, 300 वाट की ले लो, या फिर 1000 वाट का मासपेट ले लो, और दोस्तों 500 वाट की मशीन ले लो, या फिर 800 वाट की ऊर्जा मशीन ले लो। दोस्तों कोई सी मशीन हो, ये फॉल्ट आते आता है। आवाज़ बढ़ाने पे मशीन खरखराती है, स्पीकर में खरखराहट की आवाज़ आती है। तो दोस्तों इसका फॉल्ट कैसे ठीक करें, मैं आज का टॉपिक यही रहेगा हमारा। और तो दोस्तों, यदि हमारा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो हम लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मेरे पास एक कस्टमर का एक मशीन आया है स्टेजर कंपनी का दोस्तों। उससे हम आवाज़ बढ़ाते हैं दोस्तों, तो स्पीकर में खरखराहट की आवाज़ आ रही है दोस्तों। उसको देखें कैसे दूर करते हैं, और उसमें टोन डालना पड़ेगा दोस्तों, और देखते हैं उसका वैल्यू क्या है। तो चलिए दोस्तों, आपका ज़्यादा समय ख़राब ना करते हुए हम सीधे मशीन को खोलते हैं और देखते हैं ये खरखराहट की आवाज़ कहाँ से आ रही है और किस कारण से आ रही है। तो चलिए हम मशीन खोलते हैं। देखिए दोस्तों, ये हमारा वॉल्यूम रहा। देखिए दोस्तों, ये एक कस्टमर की मशीन है, और दोस्तों ये आवाज़ हम बढ़ाते हैं तो खरखर करता है। और देखते हैं दोस्तों इसका फॉल्ट आखिर क्या है। जैसे हम मशीन ही दोस्तों, हमने ये खटका चालू किया, इसमें देख लीजिए मशीन में लाइट आ चुकी है, मशीन ऑन हो चुकी है, मशीन चालू हो चुकी है। और जैसे ही हम दोस्तों इसका आवाज़ बढ़ाते हैं, देखिए दोस्तों ये आवाज़ बढ़ाने में खरखर कर रहा है। आप ध्यान से सुनिए। देखिए दोस्तों, ऐसा हम आवाज़ कम ज़्यादा करते हैं तो ये खरखर करता है दोस्तों। ये मतलब ये जो वॉल्यूम है हमारा, ये वॉल्यूम दोस्तों ये ख़राब हो चुका है। चलिए हम मशीन को खोल के इस वॉल्यूम को अंदर डालते हैं, टोन को। ठीक है दोस्तों, चलिए हम मशीन खोलते हैं। देखिए दोस्तों, हम नट को खोल रहे हैं। दोस्तों बहुत सारे नट मैंने पहले ही खोल लिए थे ताकि आपका समय ख़राब ना हो। और चलिए हम ये पूरे नट खुल चुके हैं। अब हम इस ढपड़े को खोलते हैं और देखते हैं इसके अंदर का पार्ट्स। दोस्तों ये जो हमारा वॉल्यूम खरखर कर रहा था, तो इसको बदलने के लिए दोस्तों सबसे पहले दोस्तों इसको बाहर खींचेंगे। देखिए इस तरीके से हम खींचेंगे, ये बाहर निकल जाए, ये निकल गया बाहर। और दोस्तों इसमें वॉल्यूम में जो टोन है अंदर, ये देख लीजिए ध्यान से, ये टोन है, इसमें एक नट कसा है दोस्तों, इसे हम खोलेंगे। देखिए दोस्तों, इसको हम एक चुग्गे की सहायता से खोल रहे हैं। ये नट हमारा खुल रहा है। इस तरीके से दोस्तों हम इसे चेंज करेंगे। और दूसरा, ये देखिए नट बाहर आ चुका है, ये नट मेरे हाथ में आ गया है दोस्तों। और जो ये टोन है वॉल्यूम की जो खरखर कर रही थी दोस्तों, इसको हम पीछे की ओर धकेलेंगे। दोस्तों इस वॉल्यूम की जो टोन है, इसे बदलने के लिए दोस्तों हमें ये सारी नाभें निकालना पड़ेगा बाहर, जब जाके ये पीछे इसे हम धक्का दे सकते हैं। दोस्तों ये सभी कसी हुई है, इसलिए हम सभी टोन को बाहर, ये सभी नाभों को बाहर निकालना पड़ेगा। ये देखिए दोस्तों, ये बेस वाली नाभ है, हमने इसको चुग्गे से पकड़कर खींचा, ये बाहर निकल गई। और ये मिड वाली नॉब है, इसे भी हम खींच के बाहर निकाल रहे हैं दोस्तों। और ये ट्रेबल वाली जो नॉब है, इसे भी हम खींच के बाहर निकालेंगे। ये निकल गई।
और चलिए दोस्तों हम सभी के एक नट खोलते हैं। देखिए दोस्तों, एक टोन को बदलने के लिए हमें ये सारी प्लेटें खोलना पड़ी। ये एलईडी लाइट है ये, और ये देखिए दोस्तों, ये प्लेट पड़ी है, ये अंदर पड़ी है, इसे हमें खोल लिया है। देख लीजिए ध्यान से, ये वॉल्यूम की है, ये बेस, ट्रेबल और मिड की है दोस्तों। इसे हम ये जो इसके द्वारा हम जब आवाज़ बढ़ाते थे तो ये टोन दोस्तों ये वाली ख़राब हो चुकी है। और देखिए दोस्तों, जिस तरीके से ये वॉल्यूम वाली बटन है दोस्तों, और जिस तरीके से दोस्तों ये हम निकालेंगे उसी तरीके से इसे लगाएंगे वापस कहिए की मदद से। चलो देखिए दोस्तों, हम इसका सोल्डर उखाड़ते हैं। देखिए दोस्तों, हम जिस टोन को बदल रहे हैं उसका नंबर है 10K। दोस्तों वॉल्यूम में अक्सर यही नंबर लगता है 10K। दोस्तों हम इसे बदल देंगे तो खरखर की आवाज़ फिर हमारे मशीन में नहीं आएगी। तो चलिए दोस्तों, इसको कहिए की मदद से हम निकालते हैं। देखिए दोस्तों, इसे हम निकाल रहे हैं। देखिए दोस्तों, इसे हम आयरन की मदद से निकाल रहे हैं बाहर, और इसका नंबर है दोस्तों 10K। और दूसरा भी हम 10K इसी में लगाएंगे। देखिए दोस्तों, इसका सोल्डर हमने पूरी तरह से खींच लिया है, और इसे हम हिला हिला के अब बाहर निकाल लिया हमने। देखिए ये देखिए दोस्तों, इस पे ये नंबर लिखा है 10K, बहुत ही बारीक अक्षर में लिखा है ये 10K। और ये दोस्तों ख़राब हो चुका है, इसी की वजह से मशीन हमारी खरखर कर रही थी, आवाज़ बढ़ा रहे थे। तो चलिए दोस्तों हम नया डालते हैं। ये देख लीजिए दोस्तों, ये पुराना वाला है और ये वाला मेरे हाथ में नया है। इसमें भी दोस्तों ये लिखा है 10K ऊपर। चलिए दोस्तों, इसको हम डालते हैं। हम नया डाल रहे हैं, और जिस तरीके से दोस्तों हमने निकाला था उसी तरीके से हमें इसे लगाना है। इसका नंबर दोस्तों नया है ये, और 10K इसका नंबर है। ये देखिए दोस्तों, ठीक तरह डल गया है। और अब इसे हम दोस्तों सोल्डर करेंगे। इसके जैसे हमने निकाला था उसी तरीके से इसे सोल्डर करेंगे अब। देखिए दोस्तों, ये जैसे हमने निकाला था उसी तरीके से हम तीनों पॉइंट पे सोल्डर करेंगे। देखिए दोस्तों, ये डल चुका है, और इसे हम वापस कसेंगे और फिर से हमारी मशीन को बजा के देखेंगे कि खरखर करती है नहीं करती है। देखिए दोस्तों, हमने सारे वॉल्यूम, बेस, मिड, ट्रेबल को वापस फिटिंग कर दिया है। देख लीजिए। देखिए दोस्तों, अब इसे हम चेक करेंगे ये खरखर करती है या नहीं। ये देख लीजिए दोस्तों, अभी हमारी मशीन पूरी खुली पड़ी है, और जो ये एलईडी वगैरह की प्लेट है दोस्तों, इसे मैंने एक नीचे कपड़ा रखा है ताकि ये टच ना हो और फाल्ट ना हो। तो चलिए दोस्तों, अब हम इसमें एक कोई गाना प्ले करके चालू करते हैं और देखते हैं इसमें खरखराहट की आवाज़ आती है या नहीं।
ये हमारी पावर सप्लाई लगी है, इसे हमने चालू किया। आप देखिए दोस्तों, हमारी मशीन में पावर ऑन हो चुका है, मतलब ये सामने लाइट आ चुकी है। और चलिए दोस्तों, ये एलईडी भी जल चुकी है, यहाँ पे देख लीजिए, ये देख लीजिए दोस्तों, एलईडी जल रही है लाल वाली। और चलिए इसका हम थोड़ा आवाज़ बढ़ा के देखते हैं। चलिए दोस्तों, ये हमारा फॉल्ट दूर हो चुका है दोस्तों। इसमें खरखराहट की आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रही है, देख लीजिए। मैं जैसे आवाज़ बढ़ाता हूँ, खरखराहट की आवाज़ बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है और हमारा ये एम्पलीफायर मशीन सुधर चुका है दोस्तों। और चलिए दोस्तों, यदि हमारी वीडियो आपको ठीक लगे तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चलिए दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जब तक के लिए आप सभी बंधुओं को बहुत बहुत धन्यवाद।